हे गाइस व्हाट्स अप, कैसे हैं आप लोग। मैं हूं नवीन शर्मा, वापस आ चुका हूं नई वीडियो के साथ। जैसे कि आप लोग जानते होंगे कि मैं अजमेर सिटी से हूं, राजस्थान से। तो मैं आपको बताने वाला हूं आप कहां से लेदर बेल्ट और लेदर वॉलेट्स कंपनी के या फिर ऐसी जहां आपको 3 से 5 साल की वारंटी मिल सकती है, गारंटी मिल सकती है, वहां से आप ले सकते हैं। तो ये रहा पैकेज, मैंने कल ही इसे बाय किया है। आप देख सकते हैं लिखा हुआ है श्याम बेल्ट हाउस, लेदर बेल्ट हाउस। ये मदार गेट अजमेर पे है, क्लॉक टावर के पास में। मदार गेट जहाँ आपका स्टेशन रोड है अजमेर का, उसके पास में जो पुलिस स्टेशन है उस वाली गली में जाकर आपको एक छोटी सी दुकान दिखेगी, श्याम बेल्ट हाउस। इस पे आपको जाना है और बहुत सस्ते बेल्ट मिलेंगे। करीब 8 साल से इन्हीं से बेल्ट और पर्सेस ले रहा हूँ। मैं आपको दिखाता हूँ क्या क्या लिया है। मैंने लिया एक वुडलैंड का वॉलेट, ब्लैक कलर का। इसका MRP देख सकते हैं हम, 1300 की MRP है, लेकिन मुझे बहुत ही सस्ता मिला है। मुझे मिला ओनली 600 का। क्वालिटी काफी अच्छी है। आई डोंट नो कि इट इज जेन्युइन और फेक, बट जहां तक मैं यूज करते हुए आ रहा हूँ कि वॉलेट्स तो 3 से 5 साल आराम से चलते हैं, मिनिमम 3 साल तो उनके वॉलेट्स चलते हैं। और साथ में मैंने लिया है श्याम बेल्ट हाउस से ही लेदर बेल्ट। मैंने एक लेदर बेल्ट लिया है इस तरह का, आप देख पा रहे होंगे। बकल मैंने सिंपल सोबर लिया है और ये लेदर बेल्ट है, जेन्युइन लेदर है, तो इसमें कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। मेरे बेल्ट इनके कम से कम 5 साल चलते हैं, कोई दिक्कत नहीं आती मुझे इस बेल्ट के लिए। तो आप देख सकते हैं मैंने एक बेल्ट लिया है और एक वॉलेट लिया है। बेल्ट तो आप देख पा रहे हैं मेरे सामने, इस तरह का बेल्ट है, ब्लैक कलर का। फॉर्मल्स पे यूज कर सकते हैं आप। तो इस तरह का बेल्ट है, काफी अच्छा क्वालिटी का है। आपको इस शॉप पे जाना है, श्याम बेल्ट हाउस। और बात करते हैं वुडलैंड पर्स के बारे में। तो यहाँ पे सबसे पहले पैकेज मिलता है, पीछे आपको MRP मैंने दिखाई। यहाँ पर MRP आप देख सकते हो 1299 है। लेदर वॉलेट मीडियम साइज का वॉलेट है। तो सबसे पहले आपको दिखता है यहाँ पे आपके कॉइन्स पॉकेट है, आप कॉइन्स आप यहाँ पे डाल सकते हैं। फिर यहाँ पे 2 पॉकेट्स हैं, आप बड़े नोट यहाँ रख सकते हैं, छोटे नोट यहाँ रख सकते हैं। फिर यहाँ पे एक पॉकेट अपने क्रेडिट कार्ड रख सकते हैं। यहाँ पर एक और बटन दिया हुआ है, साथ में अपना एक क्रेडिट कार्ड या फिर आप फोटो वगैरह रखना चाहते हो यहाँ रख सकते हैं। यहाँ पर आपको एक और क्रेडिट कार्ड का ऑप्शन मिलता है और यहाँ पर एक और पॉकेट मिलती है जिसमें आप क्रेडिट कार्ड या फोटोज वगैरह रख सकते हैं। टोटल पॉकेट्स काउंट करते हैं 1 2 3 4 5 6 एंड 7, टोटल 7 पॉकेट्स वॉलेट है। क्वालिटी काफी अच्छी है। वुडलैंड का यहाँ पे लोगो भी दिया हुआ है, वुडलैंड की प्राइस है और इसका बॉक्स कुछ इस तरह से। तो गाइज ये थी छोटी सी अनबॉक्सिंग जो कि मैंने लिया है श्याम बेल्ट हाउस से। आप देख सकते हैं सामने आपके। अगर आपको अजमेर में वॉलेट और गॉगल्स या फिर बेल्ट लेने हैं, वॉलेट जो कि बहुत ही कम से कम वो 2 से 5 साल की आपको गारंटी देंगे, जो कि बहुत ही ज्यादा चलते हैं। श्याम बेल्ट हाउस पे आप जा सकते हैं, मदार गेट। मैं जल्दी चाहूंगा और आपको एक ब्लॉग बना के दिखाऊंगा उनके सामने उनकी शॉप पे क्या क्या मिलता है। थैंक यू गाइस, मीट यू इन नेक्स्ट वीडियो। जब तक के लिए एंजॉय योर लाइफ।